अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल विलेज लाइफ इन पंजाब। अस्सलामुअलैकुम। मैं एक बार अपने न्यू व्लॉग में आपको खुशामदीद कहता हूँ। आइए फिर से हम आपको पंजाब की मुख्तलिफ जगहों का विज़िट करवाते हैं। आ जाइए हमारे साथ रहिए इस व्लॉग में। इधर देखें, यहाँ पे क्या उगा हुआ है, आपने ये कमेंट सेक्शन में बताना है। ये क्या उगा हुआ है यहाँ पे, आप देख रहे होंगे। इधर देखें, हमारे साथ रहिएगा। इस व्लॉग को बहुत ही मज़ेदार व्लॉग बनाएंगे इंशाल्लाह। इधर देखें, यहाँ पे बकरियाँ भी छुई हुई हैं। ये अंकल और इनका बेटा यहाँ बकरियाँ चरा रहे हैं। हमारे साथ जुड़े रहिएगा इस व्लॉग में भी। आइए आगे चलते हैं। बकरियाँ वाले भाई से पूछते हैं ये बकरियाँ कितने की हैं। आइए, एक दूसरा चैलेंज भी है आपके नाम। आपने ये बताना है कि ये कौन सा फूल है। आइए हमारे साथ चलिए। अस्सलाम वालेकुम। ये बच्चा डर गया। इधर देखें कैमरे से। क्या हाल है आपका अंकल जी? क्या नाम है आपका? नाम क्या है आपका? आपको पता नहीं है? इनका नाम है अनवर बलोच। ऐसा बात है। इनकी कौम पिताफी है। ये यहाँ पे बकरियाँ चराने आए हुए हैं। ये वाला बच्चा भी देख लें आप। एक बकरी कितने की है? 10 लाख की। कितने की? 10 लाख की। ये हमें झूठ बोला है बच्चा। ये कहता है 10 लाख की एक बकरी है। अल्लाह माफ़ करे। बस बकरी है या कोई भी और चीज़ है, मुझे समझ नहीं आई। आपने बताना है ये वाली बकरी की कीमत क्या होगी, कमेंट में बताना है। ओके इनका हमें इजाज़त दें। हमें अपने व्यूअर को आगे भी नज़ारा करवाना है। ओके, अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़ करें। आइए आगे चलते हैं। यहाँ से भी आए हैं पीछे। इधर देख खुश हो रहे हैं। आप देख रहे हैं हमारा व्लॉग। इतनी ज़्यादा ठंड बनी हुई है आज, मोबाइल भी नहीं पकड़ा जा रहा हाथ में। बहुत ज़्यादा ठंड बनी हुई है आज। अच्छा भला दिसंबर में धूप निकलती थी, अब तो धूप भी नहीं निकलती हमारे गांव में। इतनी सर्दी ठंड है। सर्दी है बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा सर्दी है यहाँ पे। तो मैं तो सोच रहा हूँ कि एक और काम करता हूँ। आज मैं आग बालता हूँ। आज मैं। होए सर्दी तो बहुत ज़्यादा बनी हुई है। ठंड है यार आज बहुत ज़्यादा। वीवो ये क्या है, आप देख रहे होंगे जो एक कमरा है। इधर देखें और ये इस कमरे में देखते हैं क्या है। ये बंद है, कोई बैठा तो नहीं है अंदर। आइए देखते हैं इस कमरे में। आपने व्लॉग पूरा देखना ये वाला। आइए देखते हैं। ओए फिर से अंकल जी का सामना करना पड़ गया। इधर देखिए ये बैठे हैं। आइए इधर देखिए, कुत्ता भी है इनका। इस कमरे के बारे में जानते हैं क्या चीज़ है। ये इधर देखें, ये मकान है कच्चा, इसमें लोग रह रहे हैं। इस कमरे के बारे में जानते हैं। ये क्या चीज़ है कमरा। आइए ये आ गए हैं कमरे की तरफ। चलिए इसमें देखते हैं कि ये वाला कमरा क्या चीज़ है। आइए हमारे साथ आइएगा इस व्लॉग में। इधर देखें, हम आ गए हैं इस कमरे के करीब। ओए होए ये वाला कमरा तो बंद है यार। कमरा बंद है। मुझे लगता है यहाँ पे जो
किसान रहते हैं वो इसको में जब वो लगाते हैं पानी इस फसल को, वो रहते होंगे। आज वो है नहीं, कोई नहीं, किसी अगले ब्लॉग में आपको दिखाएंगे, उन किसानों से भी मिलवाएंगे। आइए चलते हैं फिर से आगे। इधर देखें आप, बस हमारे ब्लॉग को एंजॉय करते आइएगा। इधर देखें सर्दी आज बहुत ज़्यादा बनी हुई है, आप देख रहे होंगे। इसके साथ दीजिएगा मुझे इजाज़त, व्लॉग पूरा देखना है आपने। मैं यूट्यूब चैनल विलेज लाइफ इन पंजाब को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा प्लीज़ प्लीज़। हम आपके लिए ऐसे ही अच्छे अच्छे कॉन्टैक्ट बनाते रहेंगे। सर्दी बहुत ज़्यादा है। इसके साथ मैं अब यहाँ पे अपने व्लॉग का एंड करता हूँ। इसके साथ दीजिए मुझे इजाज़त। मैं यूट्यूब चैनल विलेज लाइफ इन पंजाब को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।